हेलो फ्रेंड्स, मैं एसएस मिस्त्री। टाइल टुकड़ा लगाने के बाद हम 3 एक के मसाले से सीमेंट का गोला भरेंगे। गोला भरने के बाद हम साइड में गोला बनाएंगे ताकि हमारा पानी साइडों में लीक ना हो। उसके बाद हम झाड़ू से सफाई करेंगे। सफाई करने के बाद हम इसकी वाटरप्रूफिंग सीमेंट के घोल से करेंगे। इसके बाद हमारी छत लगभग बनकर तैयार हो जाएगी और इसमें कभी भी टपकन नहीं आएगी। धन्यवाद।